بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. کل ہم نے کچھ سلائڈ سے پڑھا تھا جس میں میں نے آپ کو ایڈیپس ریکس کے جو مین پوائنٹس تھے وہ بتائے تھے. لیٹس سٹارٹ ٹوڈے اباؤٹ واٹ از ایڈیپس ریکس اینڈ واٹ اباؤٹ دا گریک تھیٹر. ایڈیپس ریکس کو دیکھ لیتے ہیں. ایڈیپس ریکس از اے پلے ریٹن بائی سوفوکلیز دیٹ از ڈیوائڈیڈ انٹو سرٹن سیکشنز پرولوگ. ٹھیک ہے, اس کو کچھ سیکشنز میں جو ہے وہ ڈیوائڈ کیا گیا ہے اور دیٹ از دا پارٹ آف دا گریک ٹریجڈی. دیٹ از بیسیکلی دا گریک ٹریجڈی جو کہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں اور اس کو سرٹن سیکشنز کے اندر ڈیوائڈ کیا گیا ہے. سب سے پہلے آپ پرولوگوز جو ہے اس کو پڑھیں گے جو کہ آپ کے ٹیکسٹ میں اسٹارٹنگ میں ہی آ جائے گا. اور پرولوگوز جو ہے بیسیکلی دیٹ از مین این انٹروڈکشن اور پری فیس. آپ کو پہلے پرولوگ, جیسے ہم نے پرولوگ ٹو دا کینٹربری ٹیلز پڑھا تھا, دیٹ از بیسیکلی پرولوگوس. ٹھیک ہے, دیٹ از دا گریک ورڈ پرولوگوس. اور انگلش میں ہم اس کو پرولوگ پڑھتے ہیں کہ انٹروڈکشن ہے. تو یہ ایک انٹروڈکشن ہے یا پری فیس ہے, اسپیشلی ا پوئم ریسائٹڈ ٹو انٹروڈیوس ا پلے. ابھی آپ رول آف کورس دیکھیں گے اور آپ کو بڑا عجیب سا لگے گا, یہ چیز آپ نے کبھی پڑھی نہیں ہوگی. اچھا, اور کبھی آپ نے کسی اسٹوری میں دیکھا بھی نہیں ہوگا کہ کسی نے آپ کو گا کے بتایا ہو. Actually, what is that is the part of the chorus. ٹھیک ہے, یہ پرولوگ پروڈوس اور ایپیسوڈز جو ہیں, اور ایون ایٹ دا اینڈ جب ایگزٹ بھی ہوگا تو کورس کو یہاں پہ ایز این ایکٹر کیریکٹر لیا گیا. ٹھیک ہے, اور کورس کسے کہتے ہیں, یہ ایک جو ہے گروپ ہوتا ہے آف سنگنگ. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ سنگ کر رہے ہوتے ہیں. آپ کبھی انگلش کی پرانی موویز دیکھیں نا, جب انگلش کا وہ اسٹارٹنگ ہو رہی ہوتی ہے نا موویز کی, تو وہ شروع میں کچھ کورس ہوتا ہے, وہ گانے گا رہا ہوتا ہے. وہ بیسیکلی آپ کو انٹروڈیوس کرا رہا ہوتا ہے کہ آگے مووی کے اندر یا ڈراما کے اندر یہ ہونے کیا جا رہا ہے, یعنی کہ اسٹوری کس گھات میں جو ہے نا وہ بیٹھے گی. تو بیسیکلی وہ سارا انٹروڈکشن دے رہا ہوتا ہے کہ یہ کہانی ہے کسی چرواہے کی یا لکڑہارے کی یا ایک بادشاہ کی, جو بھی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ سارا کچھ آپ کو کون بتاتا ہے, وہ پرولوگوس بتا رہا ہے. وہ بیسیکلی کورس بتا رہا ہوتا ہے واٹ از. تو کورس کو بیسیکلی اس میں کچھ جو ہے ڈیوائڈ کیا گیا, دیٹ از دا سنگنگ مین. سیم از دا کیس ہمارا, جو جیسے ہمارے ملی نغمے ہو رہے ہوتے ہیں, ایک بچہ آگے کھڑا ہوا گا رہا ہوتا ہے اور باقی جو ہوتے ہیں پیچھے اس کے ساتھ جو ہے ٹیون میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, وہ بیسیکلی کورس ہوتا ہے. وہ آج کا ماڈرن کورس ہے, لیکن وہ گریک کورس جو ہے وہ ایکچولی ڈراما کو کچھ سیکشنز میں ڈیوائڈ کیا جاتا تھا, اور ہر سیکشن سے پہلے کورس جو ہے وہ کچھ گا کے بتاتا تھا کہ اب نیکسٹ کیا ہونے جا رہا ہے, کوئی انہونی ہونے جا رہی ہے, کوئی اینڈ ہونے جا رہا ہے. ایون جب اینڈ ہو جاتا تھا تو تب بھی کورس ہی بتاتا تھا, وہ جو مورل لیسن ہوتا تھا وہ کورس پڑھتا تھا. ٹھیک ہے, یعنی کہ وہ جو سنگنگ جو لوگ ہوتے تھے, سنگنگ گروپ ہوتا تھا, لوگوں کا گروپ آف سنگنگ پیپل, تو وہ ہوتا تھا. اور اس میں سے کسی, مطلب جب ہم پرانے دور میں جو میلوں میں جب یہ کورس گایا جاتا تھا, تو ان کورس میں سے ایک جو تھا وہ جو گروپ آف مین تھا ان میں سے ایک بندے نے ماسک پہنا ہوتا تھا جو کہ کورس پڑھ کے سناتا تھا. ٹھیک ہے, تو دیٹ از بیسیکلی دا کورس. اب اس کو سوفوکلیز کی یہ جو ایڈیپس ریکس ہے نا, وہ ڈیوائڈ ہوا ہوا ہے سرٹن سیکشن میں, لائک پرولوگوس اینڈ انٹروڈکشن اور پری فیس, اسپیشلی ا پوئم ریسائٹڈ ٹو انٹروڈیوس ا پلے. ایک پوئم ریسائٹ کی جائے گی آپ کے سامنے تاکہ آپ کو انٹروڈیوس کیا جائے ایک پلے کو. اس کے بعد پیراڈوس از اے سانگ, یہ بھی وہی سانگ ہے. یہاں پہ بھی دیکھیں پوئم ریسائٹڈ ہے, یہ سب کورس ہی پڑے گا. سب کچھ پیراڈوس بھی کورس ہی پڑے گا. از اے سانگ سنگ بائی اے گریک کورس ایز اٹ فرسٹ انٹرز دا تھیٹر. یہ گریک کورس جو ہے ایٹ فرسٹ جب وہ انٹر ہوتا ہے تھیٹر میں, تو یہ گریک کورس یعنی کہ گروپ آف پیپل یا گروپ آف مین جو ہے وہ جو کورس پڑھتا ہے, یہ سارا جو وہی کورس ہے جو کہ گریک کورس پڑھے گا, یہ سارا سانگ پیراڈوس. اٹ از نیم فار دا کوریڈورس ایٹ دا فرنٹ آف دا اسٹیج آف اے گریک تھیٹر. اور یہ اس کو یہ نام کیوں دیا گیا, فار دا کوریڈورس جو کہ ایٹ دا فرنٹ آف دا اسٹیج آف گریک تھیٹر ہے, فرام وچ کورس انٹر, اس کوریڈور سے جو ہے وہ انٹر ہوتے ہیں, اس لیے اس کو کورس کہا جاتا ہے, کوریڈورس. ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے کیونکہ یہ پیچھے سے انٹر ہوتے ہیں گا کے بتاتے ہیں اس کوریڈور سے, اس لیے اس کو کورس کہا جاتا ہے. اس کے بعد ایپیسوڈز, اے سیکشن آف اے کلاسک ٹریجڈی دیٹ اکرز بٹوین ٹو کوریڈورس. ٹھیک ہے, ایپیسوڈ کسے کہا جاتا ہے, ڈراما کا وہ سیکشن جو
दो कोरस सॉन्ग्स के बीच में आती है, एपिसोड वन, एपिसोड टू, एक्ट वन, एक्ट टू, एक्ट थ्री. अब आप जब ड्रामास पढ़ेंगे तो वो एक्ट में होगा. आपने जब रेप ऑफ द लॉक पढ़ी थी वो कैंटोज में थी, ठीक है. सेम इज द केस विद मेनी अदर पोएम्स. इसी तरीके से जब हमने वो पढ़ा था पैराडाइज लॉस्ट पढ़ा था, वहां पे हमने सैटर्न की स्पीचेस में डिवाइड की हुई थी. तो दैट इज द सेम थिंग. एपिसोड अ सेक्शन ऑफ क्लासिक ग्रीक ट्रेजेडी जो कि अक्कर होता है बिटवीन टू कोरिक सॉन्ग्स में, ठीक है. ये दो कोरिक सॉन्ग्स में अक्कर होता है. अच्छा, सबसे पहले ग्रीक ट्रेजेडी को पढ़ने के लिए, समझने के लिए ग्रीक थिएटर को पहले समझ लें कि ग्रीक थिएटर होता क्या है और सोफोक्लीज का ग्रीक थिएटर के साथ क्या लिंक था, ठीक है. ग्रीक थिएटर वॉज वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट वी कॉल थिएटर टूडे. इट वॉज फर्स्ट ऑफ ऑल पार्ट ऑफ अ रिलीजियस फेस्टिवल, ठीक है. इसको ये पार्ट है रिलीजियस फेस्टिवल का. टू अटेंड अ परफॉर्मेंस ऑफ वन ऑफ दीज प्लेज वॉज एन एक्ट ऑफ वर्शिप, not entertainment or intellectual pastime. और इसमें परफॉर्म करना बिल्कुल ऐसे था जैसे एक्ट ऑफ वर्शिप. हिंदुओं के लिए आपको पता है ना, नाचना उनके लिए वो बेसिकली एक्ट ऑफ परफॉर्मेंस नहीं है, उनकी तो वो रिलीजियन का हिस्सा है. सेम इज द केस विद ग्रीक थिएटर कि उनके लिए वो परफॉर्मेंस जो है वो कोई जो है एंटरटेनमेंट या कोई इंटेलेक्चुअल पास्ट टाइम नहीं था. ये उनकी वर्शिप का हिस्सा था कि उनका जो फेस्टिवल होता था वो रिलीजियस फेस्टिवल होता था. लोग वहां पे शराब पीते थे, नाचते थे, गाते थे और ये ड्रामास वहां पे हुआ करते थे. बट इट इज डिफिकल्ट फॉर अस टू इवन बिगिन टू अंडरस्टैंड दिस एस्पेक्ट ऑफ ग्रीक थिएटर बिकॉज द रिलीजन इज क्वेश्चन रिलीजन इन क्वेश्चन वॉज वेरी डिफिकल्ट फ्रॉम मॉडर्न रिलीजन. क्योंकि वो कहते हैं कि इस वजह से आज भी हमारे लिए डिफिकल्ट है कि हम इस एस्पेक्ट ऑफ ग्रीक थिएटर को समझें, क्योंकि रिलीजन इन क्वेश्चन जो है वो बहुत डिफरेंट है फ्रॉम मॉडर्न रिलीजन से. द गॉड सेलिब्रेटेड बाय द परफॉर्मेंस ऑफ दिस प्लेस वाज डायोनिसस, ठीक है. जो गॉड था वो डायोनिसस था, आडाइटी, ए गॉडेस हु लिव्ड इन वाइल्ड एंड वॉज नोन फॉर हिज सबसर्वियंट रिवेलरी. और जो लिव्ड रहा करती थी एक वाइल्ड में और वो नॉन जाना जाता था फॉर हिज सबसर्वियंस रिवेलरी. और जो कि अपने एक गॉड था जो कि जाना जाता था अपनी सबसर्वियंस रिवेलरी की वजह. द वर्शिप ऑफ डायोनिसस वाज एसोसिएटेड विद एन एक्सटेसी, ठीक है. उसको एसोसिएट किया जाता था, एक्सटेसी कहते हैं एक प्लेजरेबल स्टेट में जिसमें जाके इंसान को सुकून मिलता है, ठीक है. दैट बोर्ड ऑन मैडनेस, जो कि बॉर्डर्ड ऑन मैडनेस था, जो कि बॉर्डर हो जाता था ऑन मैडनेस. अच्छा, डायोनिसस हुज कल्ट वाज दैट ऑफ ड्रंकनेस एंड सेक्सुअलिटी, उसका जो कल्ट था वो ड्रंकनेस और सेक्सुअलिटी था, यानी कि वो गॉड ऑफ वाइन था डायोनिसस, ठीक है. तो लिटिल रिजेम्बलेंस मॉडल एजेस ऑफ गॉड, तो वो लिटिल रिजेम्बलेंस थी उसकी मॉडर्न इमेजेस ऑफ गॉड. डायोनिसस को पहले समझ लीजिएगा, ये ग्रीक गॉड था, गॉड ऑफ वाइन एंड सेक्स, ठीक है. और इसका क्या था कि दैट वॉज द प्लेजर सीकिंग एटीट्यूड ऑफ द मैन, जो कि वो सीक करने आते थे. डायोनिसस, मैंने आपको कहा था कि उनका जो फेस्टिवल होता था उसमें वो नाचते थे, गाते थे, शराब पीते थे और अपना फुल जो है एक एक्सटेटिक स्टेट में जाके जो उनको एक प्लेजर मिलता था वो वहां पे जाके वो हासिल करते थे. क्योंकि उनके ख्याल में ये जो डायोनिसस की वो वर्शिप करते थे और वो गॉड ऑफ वाइन और मतलब गॉड ऑफ एक जैसे कहना चाहिए कि एक प्लेजर सीकिंग एटीट्यूड हासिल एटीट्यूड जो है वहां पे लोगों का देखा जाता था. अ सेकंड वे इन विच ग्रीक थिएटर वाज डिफरेंट फ्रॉम मॉडर्न थिएटर इन इट्स कल्चरल सेंट्रलिटी. अब ग्रीक थिएटर जो था वो मॉडर्न थिएटर से इसलिए भी डिफरेंट था क्योंकि उसकी सेंट्रल कल्चरल सेंट्रलिटी थी. इवन citizens attended these plays. जो citizens होते थे वो भी ये plays attend करते थे. Greek plays were put on an annual festivals. और ये Greek plays जो है वो annual festivals पे लिखे पे present किए जाते थे. आप ये देखें कि at this time सबसे ज़्यादा जो dance में सबसे ज़्यादा आगे हैं वो Indians हैं, ठीक है. The because वो उनके जो religion है वो उसका part है. ये पेज नंबर बेटा मैं किसी नोट से नहीं पढ़ा रही, मैं आपको स्क्रीन से पढ़ा रही हूँ, स्क्रीन की तरफ देखिएगा. अच्छा, उसके बाद जो है ये जस्ट वैसे ही फॉर इंफॉर्मेशन आप लोगों को पढ़ा रही हूँ.
तो सेकंड वे जो है इसमें इन विच ग्रीक थिएटर जो है वो डिफरेंट था मॉडर्न थिएटर से, वो इसकी कल्चरल सेंट्रलिटी थी. ठीक है, इवन जो सिटीजन भी थे वो इसको एज अ कल्चरल सेंटर ऑफ द कल्चर वो इसको अटेंड करना पसंद करते थे. इसमें अब आप ये देखें कि बात हो रही थी कि जैसे इंडियंस हैं ना, हिंदूज हैं, वो एट दिस टाइम वो डांसिंग में जो है वो बहुत आगे हैं. ठीक है, द बिकॉज कि वो उनके कल्चर का हिस्सा है. सेम इज द केस अगर हम ड्रामास पढ़ते हैं तो सबसे ज्यादा जो एक पैटर्न बताया जाता है वो ग्रीक ट्रेजेडी या ग्रीक ड्रामा का बताया जाता है, जिसमें मॉडर्न ड्रामास लिखे जाते हैं. ठीक है, तो ये उनके जो है कल्चर का पार्ट था. ग्रीक प्लेस वर पुट ऑन एन एनुअल फेस्टिवल एट द बिगिनिंग ऑफ द स्प्रिंग. एनुअल फेस्टिवल पे बिगिनिंग ऑफ द स्प्रिंग जो है वो उसको प्ले किया जाता था. द सीजन ऑफ डायनेसिस जो कि सीजन था ऑफ डायनेसिस का, ऑफन फॉर एज मैनी एज 15,000 स्पेक्टेटर्स एट वंस. एक दफा में कोई 15,000 स्पेक्टेटर्स उसको देखने आते थे. एक्चुअली था ये कि ये लोग जो है ना बलि दिया करते थे. ठीक है, गॉड गॉडेस ऑफ फर्टिलिटी को या गॉडेस ऑफ अर्थ को जो है ना ये बलि दिया करते थे. उसमें ये अपने किसी एक जवान की बलि दिया करते थे और ताकि जो है अब इनकी फर्टिलाइजेशन स्टार्ट होनी है तो इन्होंने बलि दे दी, तो सेक्रीफाइस दिया करते थे. दे डेजर्ट व्यूअर्स विद देयर स्पेशल इफेक्ट सिंगिंग एंड डांसिंग एज वेल एज विद देयर ब्यूटिफुल लैंग्वेजेस. At the end of the of each year's festival, judges would vote to decide which playwright play was the best. In these competitions, Sophocles was crowned. Okay, it is thought that he won the first prize at Athenian festival 18 times. Far from being a tortured artist working at the fringes of society, Sophocles was among the most popular and well respected man of his day. Like most good Athenians, Sophocles was involved with the political and military affairs of Athenian democracy. In ancient Athens, plays were performed at the festival of Dionysus Bacchus and were performed completely. Three playwrights would present four different plays each, and then a panel of judges would determine the winner. As a part of religious festival, plays were not merely entertainment but served to heighten the religious mood. Tragedies centered on worthy protagonists, great men who fall could be a lesson to audience. These tragedies are always based on stories the audiences already knew, relying on presentation and acting rather than surprise to captivate. A good modern comparison might be religious as a play at the Easter. A key device in such play is dramatic irony. The audience knows the outcome of his story, but the character does not, making his statement on choices ironic and dramatic in the eyes of the viewers. Plays were performed in an open air theater that could seat up to 17,000 people. There may have been scenery, a scene was temporary building that served as a backdrop along with movable painted panels. Actors were always men and they wore elaborate robes. अच्छा जी, देर हैव बीन सीनरी, अ स्नेक वाज टेंपरेरी बिल्डिंग एंड सर्वड एज अ बैकग्राउंड अलोंग विद मूवेबल पेंटेड पैनल्स. एक्टर्स वाज ऑलवेज मैन एंड दे वोर एलाबोरेट रॉब्स एंड पेंटेड मास्क दैट प्रेजेंटेड द कैरेक्टर मोस्ट टिपिकल फेशियल एक्सप्रेशन. प्लेस वर एक्सपेंसिव टू पुट ऑन एंड सो वर प्रोड्यूस्ड बाय वेल्दी मेंबर्स ऑफ सोसाइटी मच द वे दे आर टुडे. द ओडिपस मिथ गोज बैक एज फार एज होमर एंड बियॉन्ड with sources varying about plot details. The play Sophocles presents is merely the end of dramatic long story. The play Sophocles jo hai wo present karta tha wo merely end of dramatic long story tha, and some plot background must be provided to make the story understandable for modern audience. Yahan pe zara samajhne wali cheez hai ki ek dramatically long story thi, lekin kuch प्लॉट बैकग्राउंड जो है वो ताकि मॉडर्न ऑडियंस उसको समझ सके वो भी बताना जरूरी था. द रियल मिथ बिगिंस अ फ्यू जनरेशन बिफोर ओडिपस वाज बोर्न. द सिटी ऑफ थेबेस वाज फाउंडेड बाय अ मैन नेम्ड कैडमस. ठीक है, एक सिटी था जिसका नाम थेबेस था, वो जो है बनाया था एक
फाउंडेड यानी कि एक इंसान कैडमस जो था वो इसका बादशाह था, हु स्लू अ ड्रैगन, जिसने एक ड्रैगन को स्लू कर दिया था, किल कर दिया था, एंड वॉज इंस्ट्रक्टेड टू सो द ड्रैगन्स टीथ इन ऑर्डर टू गिव बर्थ टू अ सिटी, और उसने जो है एक ड्रैगन टीथ जो है वो उसने उस उसको इंस्ट्रक्ट किया गया था कि वो एक ड्रैगन टीथ जो है वो उस मट्टी में दबा दे ताकि वो एक सिटी को बर्थ दे सके, फ्रॉम यानी कि उसको सिटी को वहां पे आबादी कर सके, फ्रॉम दीज टीथ स्पेयरिंग अ रेज ऑफ जायंट्स, और इस टीथ से क्या टीथ स्पेयरिंग एक रेस ऑफ जायंट्स थी, हु वर फुली आर्म्ड एंड एंग्री, दे फॉट ईच अदर अंटिल फॉर फाइव वर लेफ्ट एंड दीज फाइव became the fathers of people, और वो आपस में इतना लड़े कि एंड में सिर्फ पांच बचे और ये पांच जो हैं fathers of Thebes कहलाए। The troubled beings when Laius, the grandson of Cadmus, received a prediction from the oracle of Apollo. अब सबसे ज़्यादा trouble उस वक्त हुई जब ये जो great Cadmus का जो grandson था जिसका नाम Laius था उसको prediction हुई oracle of Apollo से कि His son will kill him, कि उसका जो बेटा है वो उसको किल कर देगा। Thus he and his wife Jocasta give their infant son to a servant to kill by abandoning it on a mountain side. इस वजह से वो यानी कि King Laius और जो Jocasta है यानी कि उसकी बीवी वो दोनों क्या करते हैं उस बच्चे को अपने एक शेफर्ड को दे देते हैं और उसको अपने एक सर्वेंट को दे देते हैं और उसको कहते हैं इसको माउंटेन्स पे छोड़ाओ ताकि ये वहीं पे मर जाए। But the servant does not have the heart to kill the baby. Instead, giving it to another man. उसके अंदर ये हिम्मत ही नहीं हुई कि वो ये बच्चा जो है उसको kill कर दे, वो ये किसी और को दे देता है. Who gives it to the childless king and king of Corinth. जो कि इसको king of Corinth पे जो है वो दे देते हैं. अब यहाँ पे बात हो रही है city of Thebes की और city of Corinth की. अब इसके दोनों के दरमियान ना एक माउंट है जिसका नाम है कैथीरियन, ठीक है, माउंट कैथीरियन। माउंट कैथीरियन के एक साइड पे सिटी ऑफ थेबस है, माउंट ऑफ कैथीरियन के दूसरी साइड पे सिटी ऑफ कोरिंथ है। अब ये जो बादशाह और मलका होते हैं ना थेबस के, जिसका नाम जो कैस्टा और किंग लॉयस होता है, ठीक है, इनके यहाँ होता है बेटा, इनको प्रिडिक्शन होती है ओरेकल ऑफ अपोलो से कि भाई तुम्हारा बेटा तुम्हें किल कर देगा, किंग लॉयस को कहा जाता है कि तुम्हारा बेटा पैदा होगा और वो तुम्हें किल कर देगा। अब ये क्या करते हैं, वो उसको एक सर्वेंट को दे देते हैं और कहते हैं इसको ना माउंटेन पे छोड़ा होना। अब वो माउंटेन कैथीरियन पे जब दूसरी तरफ उतर रहा होता है या उस पर खड़ा होता है और उसके अंदर हिम्मत नहीं होती, वो किसी और को दे देता है। वो शेफर्ड जो है वो दूसरी तरफ माउंट के एक कोरिंथ सिटी होता है, वो वहां जाके उसके किंग और क्वीन को कोरिंथ सिटी के वो ये बच्चा दे देता है। These adopted parents named the boy Oedipus. ये जो adopted parents होते हैं, वो इस बच्चे का नाम रखते हैं Oedipus. A reference to his feet, उसके feet की वजह से, which were mangled and swollen. Oedipus का मतलब होता है swollen feet. ठीक है, तो उसके क्योंकि feet swollen होते हैं, इसके माँबाप जो है ना, when Laius and Jocasta pierced them with an iron pin. असल में इसके जो पैर होते हैं ना किंग लॉयस और Jocasta जो है ना पिन के साथ इसके जो एंकल्स होते हैं उनको आपस में सी देते हैं, और जब वो उसके फीट इस वजह से बहुत ज्यादा सोलन होते हैं उस पिन की वजह से कि उसको इतने बुरे तरीके से उन्होंने एंटैंगल किया होता है कि ये बच्चा जो है इवन क्रॉल करके भी कहीं ना जा सके, तो इस वजह से उसके जो सोलन फीट होते हैं जिसकी वजह से उसको जो है Oedipus का नाम दिया जाता है जिसका मतलब होता है सोलन फीट। अब ये जो निशान होता है ना उसके swollen feet का, ये सारी उम्र उसके साथ रहता है, ठीक है। Laius is killed years later at a crossroads outside. जब ड्रामा स्टार्ट होता है ना तो ये सारा कुछ हो चुका होता है। Laius जो है वो क्रॉस रोड पे जो है यानी कि एक चौक, क्रॉस रोड कहते हैं चौक पे, चौक पे देखे ना आप कई वो जा रही होती हैं, सड़कें जा रही होती हैं, तो वो क्रॉस रोड पे मारा जाता है कहीं outside Thebes, Thebes से बाहर, and the city is beset by the spring.
और सिटी के अंदर एक स्फिंक्स आ जाती है, एक बला आ जाती है, विंग्ड मॉन्स्टर, एक विंग्ड मॉन्स्टर होती है विद हेड ऑफ अ वीमन, जिसका हेड जो है वो वीमन जैसा होता है, एंड बॉडी ऑफ अ लॉयन, और उसकी बॉडी लॉयन की तरह होती है, हु स्किल्स ऑल हु फेल टू आंसर हर, हु स्किल्स सॉरी हु किल्स, ठीक है, वो हर उस बंदे को किल कर देती है जो कि उसकी रिडल को, उसकी पहेली जो है बूझ नहीं पाता. द रिडल वॉज वट गोज ऑन फोर लेग्स इन द मॉर्निंग, वो ऐसी कौन सी चीज है जो चार टांगों पे मॉर्निंग में चलती है, टू इन द आफ्टरनून, दो जो है वो आफ्टरनून में चलती है, और तीन लेग्स पे वो इवनिंग में चलती है. वो कहती है वो उसकी रिडल स्पिंग्स की ये होती है, उस बला की जो है रिडल ये होती है कि भाई वो कौन सी ऐसी चीज है जो कि जब मॉर्निंग होती है तो चार पे चलती है, जब आफ्टरनून होता है तो दो पे चलती है, और जब इवनिंग होती है तो वो थ्री पे चलती है. अब जो जो इस रिडल का आंसर नहीं कर पाता उसको वो खा जाती है, उसको वो किल कर देती है. द ओनली मैन हु इज एबल टू सॉल्व द रिडल इज ईडिपस, सिर्फ एक वाहिद इंसान था जो कि इस रिडल को सॉल्व कर पाया था, उसका नाम था ईडिपस. हु हैज ट्रेवल्ड टू थीबस इन एन अटेम्प्ट टू एस्केप द फेट एंड ओरेकल हैज प्रेडिक्टेड फॉर हिम, जो कि ट्रेवल करता है टू थीबस, जब उसको एक ओरेकल जो है प्रिडिक्ट करता है उसके लिए, वो अपनी फेट से भाग के किधर को चला जाता है, वो थीबस की तरफ जा रहा होता है, रास्ते में उसको स्फिंक्स मिलती है, स्फिंक्स उससे कोई क्वेश्चन पूछती है, वो आंसर कर देता है, स्फिंक्स किल हो जाती है, मर जाती है. तो दैट ही विल किल हिज फादर एंड मैरी हिज मदर. अब वो उसकी फेट जो ओरेकल ने उसके बारे में प्रिडिक्ट किया होता है वो ये है कि वो अपने फादर को किल करेगा और अपनी माँ से शादी करेगा. Remember that he thinks the king and queen of Corinth are his parents. और उसको बस ये पता होता है कि वो जो king और queen है वो Corinth, वो उसके माँ बाप हैं, और क्योंकि oracle ने ये predict कर दिया है तो वो कहीं अपने बाप को kill ना कर दे, तो इस वजह से वो वहाँ से भाग जाता है और Oedipus की तरफ भाग जाता है. Oedipus delivers the answer, a man who crawls when he is a baby, walks when in a young man, and limps with a cane when he is old. वो Oedipus उस Sphinx का क्या आंसर देता है, उसकी रिडल का उस Sphinx को आंसर देता है कि वो जो तुम चीज कह रही हो ना कि वो कौन सी चीज है जो चार टांगों पे चलती है, तो वो एक इंसान है कि जब वो क्रॉल करता है, यानी कि जब मॉर्निंग होती है, जब वो पैदा होता है तो उस वक्त उसकी मॉर्निंग होती है, यानी कि अपनी जिंदगी के इनिशियल डेज होते हैं, तो वो चार टांगों पे चलता है. जब वो जो है एक जवान होता है, यंग मैन होता है, यानी कि उसकी जिंदगी में आफ्टरनून होती है, तो वो दो टांगों पे चलता है. एंड लिव्स विद अ केन व्हेन ही इज ओल्ड, लेकिन जब वो ओल्ड हो जाता है, वो बूढ़ा हो जाता है, तो वो तीन टांगों में चलता है, यानी कि उसके हाथ में फिर एक स्टिक भी आ जाती है, एक केन भी आ जाती है जब वो बूढ़ा होता है, यानी कि उसको एक केन का सहारा लेना पड़ता है, तो इस तरह से उसकी तीन टांगें हो जाती हैं. The sphinx kills herself. Sphinx उसी वक्त अपने आप को kill कर लेती है. And Oedipus is proclaimed the savior of Thebes. और Oedipus को कहा जाता है कि जी ये savior है Thebes का, getting to marry Jocasta as a reward. और उसका as a reward जो है उसकी शादी कर दी जाती है उस जो city है city Thebes की मलका के साथ, जो कि Jocasta होती है. Oedipus and Jocasta have a happy marriage and a number of children. However, years later, tragedy strikes Thebes again when a plague strikes the city. Lekin tragedy strike karti hai Thebes ko dobara se. Unki kafi arsa guzar jata hai, unki shaadi hoti hai, unke bacche ho jate hain. Aur kai saal baad ek tragedy hoti hai us Thebes ke saath ki plague jo hai wo strike kar jati hai town ki bimari city ko. Killing both crops in the field, यानी कि एक अजीब सी बीमारी फैल जाती है और kill कर देती है वो crops को और field को, and babies in their mother wombs, और बच्चे पैदा होने से पहले ही मर जाते हैं. Oedipus sends his brother-in-law to Oracle of Apollo to ask how to live this plague, कि किस तरीके से हम अपनी जान इस plague से छुड़वाएं. And as the play opens, the answer comes back, find Lois murderer and banish him from the theater. अब वो जो ओरेकल जो है वो इस आंसर के साथ आता है कि भाई लोइस के, किंग लोइस के मर्डरर को ढूंढो, उसको जो है थीबस से बैनिश कर दो, निकाल दो उसको. तो वो यानी कि मर्डरर जो है अभी भी थीबस में ही है. तो लिटिल डज Oedipus नो दैट ही हिमसेल्फ लोइस मर्डरर, ही किल्ड एन ओल्ड मैन एट अ क्रॉस रोड जस्ट बिफोर कमिंग टू थीबस, एंड दिस ओल्ड मैन वॉज लोइस हिमसेल्फ.
अब जो है जो लिटिल डस ईडिपस को नहीं पता होता कि वो खुद से किंग लॉयस का मर्डरर है, और वो उसको बस इतना याद होता है कि क्रॉस रोड के ऊपर ना थीबस पे आने से पहले उसने एक बूढ़े आदमी को मार दिया था, और ये उसको नहीं पता था ये बूढ़ा आदमी जो है वो किंग लॉयस खुद है। एंशियंट ग्रीक ऑडियंसेस वुड ऑलरेडी नो द बैकग्राउंड एंड इन फैक्ट द एंटायरिटी ऑफ ईडिपस स्टोरी। एंशियंट ग्रीक ऑडियंस जो होती है वो ऑलरेडी इस ट्रेजेडी को जानती है, यानी कि उनको इस पूरी स्टोरी का पता होता है। इनफैक्ट द एंटायरिटी ऑफ ईडिपस स्टोरी, ठीक है, यहाँ तक कि उनको पूरी ईडिपस की स्टोरी का भी पता होता है। देयरफॉर व्हाट मेक्स दिस पर्टिकुलर प्ले सो ग्रेट इज इट्स एबिलिटी टू प्रेजेंट दिस मटीरियल इन एन इनवोकेटिव एंड पावरफुल मैनर, विच ऑफ कोर्स इट डज परफेक्टली। मॉडर्न ऑडियंसेस might recognizes the name Oedipus from Sigmund Freud's famous Oedipus complex, ठीक है। मॉडर्न ऑडियंस जो है Oedipus को एक सिगमंड फ्रूड थ्योरी है जिसको Oedipus complex कहा जाता है, उसकी थ्योरी में के नाम से जानते हैं। दैट यंग बॉयज लस्ट आफ्टर देयर मदर्स एंड सीज देयर फादर्स एज कॉम्पिटिशन ऑफ देयर मदर्स फेवर, और जिसमें जो है जो स्पेशली जो बड़ा बेटा होता है वो अपनी मदर से बहुत ज्यादा जो है वो यानी कि उससे बहुत ज्यादा अटैच होता है इनफेक्ट, और वो हमेशा अपने फादर को एज अ कॉम्पिटिटर समझता है, यानी कि अपने फादर को कम्पीट करने की कोशिश करता है। और बाज औकात जो बड़ा बेटा होता है वो अपने फादर से नफरत भी करने लग जाता है। एंड सेम इज द केस विद द डॉटर, कि वो अपने फादर से हम कहते हैं ना बेटे जो है वो माओ से ज्यादा प्यार करते हैं, और बेटियां जो है वो फादर से ज्यादा प्यार करती हैं। खैर, अंग्रेज तो बहुत ही आगे चले गए इस चीज में, लेकिन हम जनरली बात करते हैं, इसी को हम ईडिपस कॉम्प्लेक्स कहते हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स उसको कहते हैं जो कि बेटियां अपने फादर से बहुत ज्यादा प्यार करती हैं, और बाज औकात जो है वो अपनी मदर से उनका क्लैश हो जाता है, या वो ये कॉम्पिटिटर समझती हैं अपनी मदर को अपना ना। तो दैट इज द बेसिक थ्योरी। तो दिस थ्योरी स्प्रिंग्स फ्रॉम जो कैस्टास कमेंट दैट किलिंग योर फादर एंड मैरिंग योर मदर आर काइंड ऑफ थिंग्स मैन often dream of. Freud theory has been hotly debated and indeed is currently dismissed by most classical scholars and psychological community is still torn on this issue. Prove that Oedipus story continues to be powerful and controversial even thousands of years after Sophocles' play was written. ठीक है, और ये story हमेशा के लिए controversial ही रही, thousands of years जो है जब उसके अंदर थाउजेंड ऑफ ईयर गुजरने के बाद भी एक स्टोरी एक कंट्रोवर्शियल स्टोरी रही के जो भी ईडिपस रेक्स के अंदर हुआ था। अच्छा जी, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दैट इज आवर कैरेक्टर लिस्ट, बुक्स खोलिएगा।